अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम दोस्तों, बुज़ुर्गों, आज के मुख्तसर प्रोग्राम में मैं आपको हमा किस्मी खांसी के मुतालिक दो नुस्खे बताऊंगा जो कि हमा किस्मी खांसी का बेहतरीन इलाज हैं। आजकल हमारा जो पाकिस्तान के अंदर माहौल है, सड़कों का बाहर जो ही बंदा निकले, धूल, सड़कों की धूल नाक के ज़रिए सांस से अंदर हवा की नाली से होती हुई फेफड़ों में जाती है। इसी धूल और मट्टी गर्द व गुबार की वजह से नज़ला ज़ुकाम, खांसी हो रही है। फेफड़ों के अंदर सोजिश हो जाती है और खांसी हो जाती है। जब ये खांसी बढ़ती है तो बाज़ औक़ात दमे की शिकायत हो जाती है, मरीज़ बेहाल हो जाता है। खांसी की मुतादिद अक़साम हैं: काली खांसी, बलगमी खांसी, खुश्क खांसी, तर खांसी। बाज़ औक़ात खांसी इतनी शिद्दत से होती है, बूढ़े मर्द हों या औरतें हों, उनका तो पेशाब भी निकल जाता है। बाज़ औक़ात नौजवान नस्ल का भी आजकल उनके भी पुर्जे ढीले हुए हैं, मसाना कमज़ोर है, जो ही खांसते हैं, शिद्दत की खांसी जब आती है तो पेशाब ख़ता हो जाता है। खांसी एक बहुत बुरी मर्ज़ है। खांसी ज़्यादा हो, बाज़ औक़ात इंसान जो खाता है खाना वो भी बाहर आ जाता है, कै हो जाती है। शिद्दत की खांसी से कै हो जाती है, इंसान को भूख सही नहीं लगती, रात को सांस में तंगी होती है, नींद नहीं आती। ज़्यादा अगर शदीद खांसी हो, अल्लाह माफ़ फरमाए, इंसान पागल हो जाता है, इंसान का दिमाग आउट हो जाता है, इंसान दिमाग से फारिग हो जाता है। आप दोस्तों में से किसी दोस्त को, किसी माँ बहन को, आपके किसी दोस्तों को, हमसायों को किसी भी किस्म की शदीद खांसी हो, मेरे ये दो नुस्खे आप आज़मा के देख लें। इंशाअल्लाह जहाँ आपने हज़ारों रुपए ज़ाय किए होंगे और आपको अब तक फ़ायदा ना हुआ हो, तो मेरे इन दो नुस्खों से आपको बहुत जल्द आराम भी आ जाएगा और आप इंशाअल्लाह आपको शिफा भी मिल जाएगी। पहले मैं आपको एहतियाती तदबीर बताता हूँ। तमाम दोस्त अहबाब, माएँ बहनें मेरे जो प्रोग्राम को सुन रही हैं, वो पहले एहतियाती तदबीर नोट कर लें। जब भी आप रात को सोने लगें, सरसों का तेल लें, हाथ की छोटी उंगली उस सरसों के तेल में डुबोएं, नाक के अंदर घुमाएं ऐसे, फिर इसी तरह नाक के नथुन के अंदर, इस दाईं साइड पर भी और बाईं साइड में भी। नाक को भी तर रखना है, नाक को भी तर रखना है रात को सोते वक्त। फिर इस तरह सुबह जब उठें, नहा कर मुँह हाथ धोकर फिर भी नाक में तेल लगाएं, नाक के दोनों नथुनों के अंदर तेल लगाएं। इस तरह फ़ायदा पता क्या होगा? जब हम बाहर निकलेंगे, किसी काम के सिलसिला में ड्यूटी पर जाएंगे, दफ्तर में जाएंगे, जो धूल उड़ती है हमारे रोडों के ऊपर, या वैसे धूल उड़ रही होती है, हवा तेज़ चल रही होती है, ये गर्द व गुबार अंदर नहीं जाएगा, बल्कि ये जो तेल है, तेल रोक लेगा। तेल के ऊपर मट्टी जम जाएगी, गर्द व गुबार जम जाएगा, आगे सांस फ़िल्टर होकर जाएगा, साफ़ होकर जाएगा। हमारे नज़दीक बीमारी आएगी नहीं इंशाअल्लाह अज़ीज़, खांसी तो आएगी नहीं। ये आपने एहतियाती तदबीर करनी है। और जो मैं आपको नुस्खे बताने लगा वो नोट कर लें। पहला नुस्खा ये है, सुबह, पहले नुस्खे सुन लें। अखरोट लेने हैं, मगज़ निकाल लेना, या मगज़ या अखरोट निकले हुए ले लेने हैं, और छुहारे ले लेने, अच्छी किस्म के छुहारे से, छुहारों की जो अंदर से गुठलियाँ हैं वो भी निकाल लेनी है। छुहारा और मगज़ अखरोट दोनों हम वज़न हों, इन दोनों को देसी घी में हल्की आंच पर भून लें, हल्का हल्का भून लें। जब ये अच्छी तरह भून जाएं, इनको अच्छी तरह पीस लें।
खूब पीसें बारीक, दोनों को मिक्स कर दें। आपने निहार मुँह इसके 2 चम्मच बड़े जो हैं 20 साल से ऊपर 2 चम्मच खाएं, 20 साल से कम 1 चम्मच, बच्चे हों तो आधा चम्मच। खाने कैसे हैं? पुख्ता सेब लेना है रोज़ाना 1 सेब, उसे छील लेना है। छील कर दौरी, मट्टी की दौरी के अंदर, जो सरदाई वाली दौरी होती है, उसके अंदर आपने इसे कूटना है डंडे के साथ ऐसे, और अच्छी तरह इसे रगड़ना है। जब ये बिल्कुल अच्छी तरह पिस जाए, सेब पुख्ता सेब हो, आपने बारीक कपड़ा लेना है, बारीक कपड़े के ज़रिए से इसे छान लेना है, ऐसे जैसे सरदाई बनाते हैं। आराम आराम से ऐसे निचोड़ना है, निचोड़ कर छान लेना है बारीक कपड़े से। तो ये एक किस्म का आपका दस्ती जूस तैयार हो जाएगा, दस्ती सेब का रस तैयार हो जाएगा। अब उस सेब के रस के साथ अखरोट, मगज़ अखरोट और छुआरे वाले जो आपने सफ़ूफ तैयार किया होगा, इन 2 चम्मच 1 चम्मच, उसके साथ आपने इसे इस्तेमाल करना है। शाम को आपने फिर यही जो मैंने मकदार बताई है, अखरोट और मगज़ अखरोट और छुआरा वाली, शाम को भी आपने फिर दूध के साथ, नीम गर्म दूध के साथ लेना है। सुबह आपने बिला नागा 1 सेब छील कर उसका इसी तरह रस निकालना है, दौरी डंडे के अंदर कूट कर अच्छी तरह उसे फिर निचोड़ना है बारीक कपड़े के साथ। इस नुस्खा को आपने जारी रखना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ खांसी भी दूर हो जाएगी। कुछ दिनों बाद जल्दी रिज़ल्ट मिलेगा, 15-20 दिन के बाद बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेगा। बहुत पुरानी भी खांसी हो तो हद 1 महीना काफ़ी है ये नुस्खा। एक तो आपको खांसी भी दूर हो जाएगी, इस तरह आपके जो पट्टे हैं कमज़ोर हैं, अगर पट्टों में दर्द हो, सर में दर्द हो, बात भूल जाती हो, तो आपको दिमाग को भी फ़ायदा देगा इंशाअल्लाह। ये नुस्खा दिमाग के लिए बेहतरीन टानिक है, और जिस्मानी क़ुव्वत ताकत के लिए भी ये नुस्खा बेहतरीन टानिक है। इसी तरह चेहरा की छाया हूँ या चेहरा खुश्की हो, मसाइल हों चेहरा के अंदर, दाने हों, तो इंशाअल्लाह उसे भी ये नुस्खा फ़ायदा देगा। नज़ला ज़ुकाम भी इंशाअल्लाह जाता रहेगा। खांसी के लिए तो ये बेहतरीन इलाज है। हाँ, सेब का जो रस बनाना है उसके अंदर आप हल्की सी मिश्री, शंगरी भी लाजमन डालें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।